नमस्ते फ्रेंड्स, मैं पूजा और एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे चैनल मॉम्स लाइव विद पूजा में। तो आज है मकर संक्रांति, तो आप सभी को मकर संक्रांति की ढेर सारी शुभकामनाएं। और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ तुलसी पत्ते का काढ़ा। तो मौसम सर्दी का भी है और चारों तरफ कोरोना भी फैल रहा है, तो हम काढ़ा बना के अपने घरों में पियेंगे और आपको भी सिखाएंगे कि हम काढ़ा कैसे बनाएंगे। इसे आप बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी पिला सकते हैं और खुद भी पी सकते हैं। तो फिर काढ़ा बनाना शुरू करते हैं। काढ़ा बनाने के लिए हमने ये ले लिया तुलसी पत्ता, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 8 से 10 काली मिर्च, आधा चम्मच अजवाइन, ये थोड़ा सा गुड़, ये थोड़ा सा सेंधा नमक, चुटकी भर हल्दी। सबको हम खल में थोड़ा सा मोटा कूट लेंगे। देखिए, इसको मैंने मोटा कूट लिया है। अब हम पानी में डालेंगे। देखिए, पानी बॉईल होने लगा है। ये करीब 4 कप है और इसमें हम ये कूटा हुआ सब डाल देंगे। देखिए फ्रेंड्स, सबको मैंने इसमें डाल दिया है। काढ़ा बॉईल हो रहा है। अब इसमें हम सेंधा नमक और ये हल्दी को भी डाल देंगे। फिर हम इसे 4 से 5 मिनट तक मीडियम स्लो पे इसको बॉईल कर लेंगे। फिर हम इसमें डाल देंगे ये गुड़। अगर आपको मीठा नहीं पसंद है तो आप इसकी जगह नमक भी डाल सकते हैं, लेकिन नमक जब भी डालिए आप सेंधा नमक में बनाइए काढ़ा। सेंधा नमक बहुत ही फ़ायदा करता है कफ खांसी में। फिर हम इसको चला देंगे ऐसे चम्मच की मदद से। काढ़ा बन गया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब इसको हम छान लेंगे। इम्यूनिटी बूस्टर काढ़ा बन के तैयार हो गया है। एक बार इस काढ़े को आप भी ट्राई कीजिए। इसे आप बड़ों के साथ साथ बच्चों को भी पिला सकते हैं। ये कफ, सर्दी, खांसी सब में बहुत ही फ़ायदा करता है। आप 1 से 2 बार पी के ही देखिए, आपको फ़र्क महसूस होने लगेगा। और फिर आप मेरे चैनल को करिए लाइक, सब्सक्राइब, शेयर। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।